साहिल को फोन करता हूँ मैं और बोलता हूँ उसको मैं। चाहे आप भी बोलना हाँ तुझे। भाई भाई हेलो हेलो हाँ साहिल, एक प्रॉब्लम हो गई थी। क्या अरे वो हम ना तेरी गाड़ी ले गए थे अभी, हाँ तो वो साइड से थोड़ी सी लग गई थी। लग गई हाँ हाँ थोड़ा सा मतलब ना। थोड़ा सा ना